सर हमारे पास कानपुर से हैं, इनको एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस है, यानी गर्दन, बॉडी, थोरेसिक स्पाइन ये टोटली बिल्कुल फ्रीज हो गया था और जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो बिल्कुल ख़त्म थी, मोमेंट ख़त्म था, बहुत ज़्यादा टाइटनेस थी और हमारे पास बहुत ज़्यादा पेन में आए थे। जहाँ भी इन्होंने दिखाया सब ने इनको डॉक्टर्स ने सर्जरी के लिए बोला। अभी आप गर्दन घुमा कर दिखाइए कितना घूम रहा है। ओके, उस साइड पहले कितना घूमता था ये? पहले बहुत कम आती थी, नहीं आती थी, ठीक है। लगभग टाइट होने लगती थी। और दर्द कितना होता था? दर्द तो होता है, इसके बाद बढ़ती ही नहीं थी। बढ़ती नहीं थी, अब बढ़ रहा है। ठीक है, अब आराम हो गया, ये पूरी घूम जा, इससे घूम भी जाते हैं। हाँ पहले ये सब नहीं घूमता था। ठीक है, थोड़ा सा चल के दिखाइए। उठ बैठ सकते हैं? हाँ, बैठ के दिखाओ ना। ठीक है, एक बार और। पहले तो प्रॉब्लम आती थी ना आपको इसमें? पहले थी। ठीक है, अच्छा पहले आपकी चाल थोड़ी सी इस तरह से थी? पहले हल्के झुक के चलते थे। ओके, अब बिल्कुल स्ट्रेट हैं। स्ट्रेट चलते, ठीक है। अब पहले उतनी झुक के चलते थे, इस तरीके चलते थे। ये रहती थी झुकाव। ओके, अब भी आपको कोई दिक्कत नहीं। अब वो चीज़ नहीं है। ठीक है, कितने सालों से थी आपको? और 5 साल तो कंफर्म हो गए होंगे पहले का है। ठीक है, 5 तो क्लियर है। हाँ लेटिए आप। बस लूज, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, अगेन सांस लो, छोड़ो। ओके, ढीला छोड़ेंगे बिल्कुल, गर्दन ढीला। सब नॉर्मल है, तकलीफ तो नहीं है? दूसरा करें? कोई बात नहीं, दूसरी साइड करें? डिनर रुक के करो। ठीक है, थोड़ा सा हिला लो इसको इधर उधर। जैसा कि आपने देखा कि अलाइनमेंट के वक्त इनको कितना ज़्यादा पेन होता है। हमारे पास जब आए थे तो बहुत ज़्यादा टाइटनेस थी और 2 से 3 दिन के बाद इनका अलाइनमेंट हो पाया था, क्योंकि टाइटनेस स्टिफनेस बहुत ज़्यादा थी इनको। अभी हमने अलाइनमेंट किया है, थोड़ा सा हम रिलैक्स करेंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। इनका लूज छोड़ दीजिए बिल्कुल। देखो गर्दन घुमाओ इधर भी। ओके, अब ठीक है, नॉर्मल करें? ओके, ली छोड़ेंगे बिल्कुल। अभी नॉर्मल है, लेट जाइए आप सीधे। हाँ बिल्कुल सीधे, इसमें परफेक्ट, थोड़ा नीचे। ओके, बहुत दर्द होगा, ध्यान रखिए। सांस लेंगे, छोड़ेंगे। सब ठीक है? बढ़िया था। हाँ नहीं रहे। फिर से सांस लेंगे, छोड़ेंगे। लो इसमें इनका थोड़ा सा आ जाओ, चल के दिखाओ कैसा लग रहा है? परफेक्ट। 5 साल तो लगभग हो गए हमको, ओके, और उससे पुराना है। और पीजीआई दिखाते रहे, दर्द की दवा खाते रहे, हाँ जब तक खाओ तब तक आराम थी, उसके बाद वही
कानपुर के सारे अपने हॉस्पिटल दिखाए, उनमें भी यही दिक्कत थी, बस वो एक्सरसाइज और दवा देते थे सिर्फ, और कुछ नहीं। फिर उसके बाद आपका जब यूट्यूब चैनल देखा तो सब फिर अच्छा लगा, फिर वो आए, आराम मिला। पहली बार जब आए थे पहले दिन बहुत बड़ा आराम मिला, अब तो लगभग 50-60% पहले से बहुत रिलैक्स है। बॉडी में दर्द रहता था, डेली दवा खाते थे, अब दवा भी नहीं खा रहे, इस समय आराम भी है। यानी पहले कंटिन्यू ये था कि आपको टैबलेट शाम को एक टेबलेट लेते थे, दर्द की एक टेबलेट खाते थे शाम को, तब जाकर रिलैक्स मिलता था। और अब जो है जब से यहाँ से गए हैं इसके पहले तो अब आराम हो गया, टेबलेट बंद हो गई, टेबलेट नहीं खा रहे हैं, बिना टेबलेट के करा रहे हैं। इसके पहले हम आए थे तो एक टेबलेट खा के करवाते थे दर्द की वजह से, अब जो है कैसा कुछ नहीं है, बिना टेबलेट के जो है सब ट्रीटमेंट हो रहा है, ना कोई दर्द समझ में आता। ओके, जैसे आपने इतने टाइम से आप बता रहे हो कि 5 साल से दवाई खा रहे थे, तो आपको क्या मिला? मतलब कोई एक चीज़ ऐसी आपको हाथ लगी हो? कुछ या डॉक्टर्स ने आपको कोई डॉक्टर ने यही कहा कि दवा एक्सरसाइज से सही होगा, एक्सरसाइज करो, दवा खाओ, बस दवा जब तक खाते रहो आराम मिलता था, दवा बंद कर दो फिर दर्द चालू हो जाता था। ये दिक्कत बनी रही खाई तब तक ठीक, जब जिस दिन तक छोड़ दी प्रॉब्लम चालू हो जाती थी। ठीक है। दवा का ये था, अब जो है यहाँ बिना दवा के जो है ट्रीटमेंट बढ़िया है, आराम से जो है अब आपको बेहतर लग रहा है? पहले से बहुत ज़्यादा बढ़िया है। उम्मीद है कि आने वाले समय में जो है बिल्कुल ठीक सही हो जाएंगे बिल्कुल। अच्छा, आपके ऐसे जैसे आप दवाई खा रहे हो, ऐसे हज़ारों लाखों लोग हैं, बहुत से लोग हैं। भी आए हैं, तो उनके लिए एक ऐसा मैसेज देना चाहोगे बढ़िया सा? हमारी यही रिक्वेस्ट है सब लोगों से कि एक बार यहाँ आके देखें, भैया से इलाज कराएं, फ़ायदा मिलेगा। सब जगह से जो है बेटर बढ़िया जगह है, अच्छी जगह आओ, आराम से इलाज करवाओ, रहने रहने की कोई दिक्कत नहीं, सब सुविधाएं बढ़िया हैं, घरेलू जैसा माहौल है यहाँ का, कोई दिक्कत नहीं। एक बार यहाँ आके विजिट करें सब लोग, जिसको भी दिक्कत है। जैसा कि सर ने बताया था कि काफ़ी डॉक्टर्स के उन्होंने दिखाया है और रेगुलर 5 साल से दवाइयाँ खा रहे हैं। हमारे पास जब आए थे तो पहली बार इनको टैबलेट्स लेकर ट्रीटमेंट कराना था, बहुत ज़्यादा पेन में थे, और पहला सेशन हमारा करने के बाद इनको टैबलेट्स की कोई ज़रूरत नहीं है, और ना ही यहीं पर कोई टैबलेट खाएंगे, ना ही घर पे जाकर। अब ये काफ़ी हद तक बेटर है, जो रहेगा आगे हम इनको धीरे धीरे रिकवर कर लेंगे। सो अगर आपको भी यही दिक्कत है और आप भी लॉन्ग टाइम से दवाई खा रहे हैं या डॉक्टर्स ने आपको सर्जरी के लिए बोला है, तो आप हमारे दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम विदाउट सर्जरी आपको